मैं ग्वालियर के किले में, जो कि राजा मान सिंह के द्वारा बनवाया गया है। और कहते हैं कि राजा ये जो दोपहर की बहुत अच्छी कहानी है, उनके द्वारा ये महल स्थापित किया गया है। और ग्वाल ऋषि जो थे वो यहाँ पर थे, जिन्होंने राजा सूरज जी को कुष्ठ रोग से मुक्त किया था। उन्हीं की याद में ग्वालियर शहर, खूबसूरत शहर जो आप देख रहे हैं नीचे बसाया हुआ है। ये ग्वालियर का किला केवल भारत देश ही नहीं, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी बहुत ही फेमस है।